प्यार करते समय महिलाएं आवाजें क्यों निकालती हैं? उस समय महिलाओं के शरीर का सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिव हो जाता है तो दिल की धड़कन तेज हो जाती है। इससे सांसें भी तेज हो जाती हैं ताकि प्यार करते समय शरीर को ज्यादा ऑक्सीजन और एनर्जी मिले। इसी दौरान जब हवा महिलाओं के वोकल कॉर्ड से गुजरती है तो वहां हल्का सा वाइब्रेशन होता है, जिससे धीमी सांसों की प्यार भरी आवाजें निकलती है। यह दिमाग और यह शरीर को ऊर्जावान बनाए रखने में मदद करता है।